इससे पहले आपने चेक किया जो गाड़ी के अंदर आवाज़ आ रही है, तो इस गाड़ी के अंदर ये आवाज़ आ रही थी। इसका सबसे पहले हम टैपट चेक करेंगे। टैपट अगर ओके हुई है, अगर ऑयल नॉन जेन्युइन यूज़ हो तो फिर उसकी वजह से टैपट हार्ड हो जाते हैं, जो लेशर कैप्सूल कहते हैं, वो वाले चेक करेंगे। उसके बाद फिर हम ऑयल प्रेशर भी चेक करेंगे इसका, कि ऑयल का प्रेशर ठीक है या नहीं। ये रिपेयर मैनुअल के अंदर आप चेक कर सकते हैं। ये लॉकर आर्म है और स्प्रिंग है और ये कैप्सूल है, ठीक है। ये अगर ज़्यादा हार्ड होगा, 2 नंबर के अंदर जो लगा हुआ है, ये अगर ज़्यादा हार्ड होगा तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है, वॉइस ज़्यादा आती है गाड़ी के अंदर सुबह के टाइम जब आप स्टार्ट करते हैं तो ये आप रिपेयर मैनुअल के अंदर चेक कर सकते हैं। फिर उसके बाद इन कैप्सूल को चेक करने का तरीका है, इनकी एक एसएसटी होती है। एसएसटी के साथ आप एसएसटी को सीधा जब लगाएंगे, ठीक है, तो इसके नीचे स्प्रिंग और एक बॉल होती है, वो आराम से दब जाती है, फिर ये कैप्सूल ऊपर नीचे रवां होना शुरू हो जाता है। अगर आप इसको टेढ़ी साइड टेढ़ा करके लगाएंगे तो फिर ये जो है कैप्सूल ये नीचे बैठेगा नहीं, इसका प्रेशर नहीं होगा, तो इस कैप्सूल के अंदर ज़्यादा कचरा आ जाता है, जिसकी वजह से ये हार्ड हो जाता है। हार्ड होने की वजह से गाड़ी की सुबह के टाइम फिर ये हार्ड हो जाते हैं। हार्ड जब होते हैं तो फिर गाड़ी की सुबह सवेरे मॉर्निंग टाइम आवाज़ आना शुरू हो जाती है। ये सामने आप चेक कर सकते हैं, ये हाइड्रोलिक प्रेशर कैप्सूल है। ये अगर फुल हाथ के साथ नीचे नहीं दब रहा तो ये कैप्सूल आपका ठीक नहीं है। ये नीचे पेट्रोल होगा, पेट्रोल के अंदर आप इसको दबो के रखेंगे और उसको हाथ के साथ दबाएंगे तो इसको नीचे बैठना चाहिए। अगर नहीं बैठ रहा तो ये आपका हाइड्रोलिक कैप्सूल जो है जाम है। करेक्ट इनकरेक्ट बी नंबर जो है वो इनकरेक्ट है, ए नंबर करेक्ट है। बी नंबर इनकरेक्ट है, एसएसटी गलत आपने डाली हुई है और ए नंबर के अंदर एसएसटी आपने ठीक डाली हुई है, वो करेक्ट है। उसके बाद प्लंजर है, ये प्लंजर है, ठीक है। नीचे स्प्रिंग और बाल को प्लंजर बोलते हैं। और लोअर प्रेशर सी, चेक बाल भी उसके अंदर है। ये पूरे रिपेयर मैनुअल के मुताबिक आपको मैं इसके अंदर समझा रहा हूँ। क्या करना है? हेलो, हाई प्रेशर चैम्बर, जो प्रेशर बनाता है स्प्रिंग और बाल को। ये हमने कैप्सूल लेशर जो है बाहर निकाल रहे हैं। टैपट कवर खोला है, टैपट कवर खोलने के बाद दोनों केमों को बाहर एक साइड से निकाला है, निकाल के नीचे से कैप्सूल निकाल लिए। 16 कैप्सूल होते हैं 4 सिलेंडर के अंदर। ये हाथ के साथ मैं ये चेक कर रहा हूँ, ये हार्ड है, इसकी प्रॉब्लम है। ये भी हार्ड है।
ये 3 नंबर भी हार्ड है, ये ओके है, ये भी बिल्कुल ओके है, और ये हार्ड है, इसकी वजह से भी आवाज़ हो सकती है। ये बिल्कुल जो है ना हाथ के साथ नहीं दब रहे, ये हमने स्लीवर के साथ इसको फुल स्लीवर को सेंटर में रख के इसको फुल दबाया है, ये आराम से दब रहा है, लेकिन ये जाम है। इसकी सफाई करने के लिए पेट्रोल के अंदर रखना पड़ता है और साथ साथ इनको ऊपर नीचे मूव करवाना पड़ता है, प्रेशर बनवाना पड़ता है, तभी ये बिल्कुल साफ़ हो जाते हैं और इनके अंदर ब्लैक कलर की कार्बन जम जाती है। जब वो कार्बन आना ख़त्म हो जाए तो फिर ये कैप्सूल रवां हो जाता है। और इसको ज़्यादा वाश भी नहीं करना चाहिए, अगर बहुत ज़्यादा ढीले भी हो जाए तो फिर भी इसकी आवाज़ ज़्यादा हो जाती है, लेकिन वो हर टाइम आवाज़ करते रहते हैं। सख्त वाली जो आवाज़ होती है वो तो सुबह फर्स्ट टाइम आती है, और जो जब कैप्सूल बिल्कुल ढीले हो जाएं तो वो हर वक्त आती रहती है। ये आप चेक कर सकते हैं, ये मैं सफाई कर रहा हूँ पेट्रोल के साथ इनकी। वन बाई वन कैप्सूल चेक कर रहा हूँ। ये भी बिल्कुल ओके है। ये आप चेक कर सकते हैं कि ब्लैक कलर की कार्बन इसके अंदर से निकल रही है। ये अभी हमने साफ़ किए हैं, साफ़ करने के बाद आप चेक कर सकते हैं कि ये बिल्कुल ओके है। ये 2 नंबर ओके है, 3 नंबर ओके है, 4 नंबर ओके है। उसके बाद हमने कैप्सूल लगाए हैं, कैप्सूल लगाने के बाद गाड़ी को स्टार्ट किया। गाड़ी की आवाज़ तो कदरे हालत बेहतर हुई है, लेकिन गाड़ी की ऑयल की लाइट आना शुरू हो गई है। इसके ऑयल प्रेशर का भी मसला लग रहा है। पहले लाइट नहीं आ रही थी, लेकिन कैप्सूल करने के बाद उसके बाद ये लाइट आना भी शुरू हो गई है, आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद ये इसका ऑयल का प्रेशर चेक करेंगे। प्रेशर चेक करने के बाद इंजन को पूरा रिमूव करेंगे और इसकी ऑयल पंप की किट चेंज करेंगे। आपके सामने ये ऑयल की लाइट आ रही है, इसको आना नहीं चाहिए, इसका प्रेशर पूरा नहीं है। ये हमने सब इंजन रिमूव कर दिया, नीचे उतार दिया। उसके बाद टाइमिंग वाली साइड खोलेंगे और नीचे ऑयल पैन भी खोलेंगे। ऑयल पैन से ऊपर जो हिस्सा होता है वो भी खोलेंगे और टाइमिंग प्लेट भी खोलेंगे। ये सारी चीज़ें हमने एक साइड पे खोल ली हैं। उस सामने आप चेक कर सकते हैं, टाइमिंग प्लेट बिल्कुल अलग कर ली है। ये ऑयल टाइमिंग प्लेट है जिसके अंदर ऑयल पंप होता है। ये 7 बोल्ट लगे हुई हैं पंप के। ये 7 बोल्ट खोलेंगे तो ये पंप ऑयल पंप जो है बाहर आ जाएगा। टाइमिंग प्लेट हम पूरी चेंज नहीं करेंगे, इसके ऑयल पंप की किट भी डाल जाती है, वो हम किट डालेंगे।
ये चैम्बर बिल्कुल हमने रिमूव किया हुआ है। ये आपके सामने ऑयल पंप है, इसके ऊपर इसकी पॉलिश ख़राब हुई हुई है, ऊपर निशान आए हुए हैं जिसकी वजह से ये प्रेशर सही नहीं बना रहा। ऑयल ऊपर टैपट के ऊपर सही नहीं जा रहा, जिसकी वजह से ये गाड़ी आवाज़ भी करती है और ऑयल की लाइट भी शो करती है। ये हम चेंज करेंगे। ये दोनों ऊपर निशान है, दोनों के ऊपर। ये हमने चेंज किया। चेंज करने के बाद हमने गाड़ी पूरा इंजन फिट किया। फिट करने के बाद गाड़ी हमने स्टार्ट की है। माशाल्लाह गाड़ी अभी ओके है। इसके सिर्फ ऑयल पंप और टैपट का मसला था, जिसकी वजह से सुबह के टाइम ये गाड़ी आवाज़ करती थी। ऑयल पंप कमज़ोर होने की वजह से ये आवाज़ आती थी टैपट की। ऑयल पंप चेंज किया, उसके बाद गाड़ी माशाल्लाह ओके हो गई है। ये आपके सामने गाड़ी स्टार्ट है। इस गाड़ी के अंदर कोई बिल्कुल आवाज़ भी नहीं है, ना कोई मिसिंग है। 2TR 2017 मॉडल लैंड क्रूज़र प्राडो।